अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फेमस दवाखाने से हकीम अब्दुल रऊफ़। मैं उम्मीद करता हूँ और रब से दुआ करता हूँ कि आप लोग खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें। और मैं आज आपके लिए नुस्खा लेकर आया हूँ। ये जो मर्ज़ है, ये मर्ज़ मौसम सरमा में ज़्यादा होता है और सांस तंगी से आता है, और रात को सोते वक्त बहुत ज़्यादा होता है और खांसी ज़्यादा उठती है, बार बार उठती है, और सुबह के वक्त ये खांसी बहुत ज़्यादा उठती है। और कभी कभी सफ़ेद जर्द बलगम बमुश्किल खारिज होता है, बहुत मुश्किल से निकलता है, और सीने पर बोझ मालूम होता है। और अगर इसके इलाज में जल्दी न की गई तो फेफड़े ख़राब होने का, फेफड़े कमज़ोर होने का डर रहता है, खदशा रहता है, और फेफड़ों में ज़ख़म होकर इस फेफड़ों के अंदर मर्ज सिल दिक यानी टीबी होने का ख़तरा रहता है, उसका डर रहता है। इसलिए मैं इसके लिए बहुत अच्छा कारगर नुस्खा लेकर आया हूँ खांसी के लिए। वो खांसी जो रात को ज़्यादा उठती है, सुबह को ज़्यादा उठती है, इसके लिए बहुत बेनज़ीर लाजवाब कारगर कामयाब नुस्खा है। मेरे भाई बहन बच्चे बूढ़े सभी इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं, सभी खा सकते हैं। बहुत आसान सहल है बनाने में भी और खाने में भी। इसलिए नुस्खा समझ लीजिए आप। काकड़ा सिंगी 10 ग्राम, शगरतिफाल 10 ग्राम, जंजबील 10 ग्राम, पीपला मोल 10 ग्राम और शहद खालिस 400 ग्राम। इन सब दवाओं को अच्छी तरीके से बारीक कूट पीट छान लो कपड़े के अंदर। उसके बाद जो 400 ग्राम शहद है, पेवर असली वाला, मोल का नहीं, हाथ का टूटा हुआ समझ लेना। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह 100% अल्लाह ने चाहा तो फ़ायदा होगा, शिफा होगी, खांसी हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। ये खानी कैसे, इस्तेमाल कैसे करनी है, एक एक या 2-2 ग्राम सुबह शाम खाली पेट, और दोपहर में, रात को सोते वक्त नहीं, दिन में 4 टाइम ये इस्तेमाल करनी है। और मज़ीद जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें। हमारा पता है फेमस दवाखाना कस्बा जोया, ज़िला अमरोहा, यूपी, इंडिया। फ़ोन नंबर है 97 566 46 269। दूसरा नंबर है 97 566 98 767। और अगर किसी को ये दवाई बनी बनाई मंगानी है माजून की शक्ल में कैसे भी, तो और भी मर्ज़ों की दवाई हम